like, share and subscribe to my channel. M.Haroon. X7 Honor Live. You are watching Display Change Live work, Rajput repairing. If you like my video, please like and share it. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल चाल है दोस्तों। आज हमारे पास Huawei Honor X7 आया है। इसका डिस्प्ले रिप्लेस करेंगे। Display replace. Subscribe. X7 Honor Live. दोस्तों जितनी देर में मैं ये स्क्रू खोलता हूँ उतनी देर में आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दें। X7 Honor Live. Bell notification, subscribe. Like. You are watching Display Change Live work, Rajput repairing. If you like my video, please like and share it. Display replace. ये मोबाइल की बैटरी निकाल के अब इसे हीट पैड पर रखते हैं और गर्म करते हैं इसका डिस्प्ले बाहर निकालने के लिए। Share. ये स्ट्रिप उतार के अब इसके डिस्प्ले को रखते हैं हीट पैड पे गर्म होने के लिए। मोबाइल के अच्छे से गर्म करते हैं ताकि डिस्प्ले इजीली बाहर आ जाए। एक्सरे और ओपनर Display replace. ये डिस्प्ले अच्छे से गर्म हो गया। अब इसको थोड़ा सा स्प्रे करते हैं। ये देखें स्टील ओपनर की मदद से मैंने हल्का सा स्पेस बनाया। स्पेस बनाने के बाद यहाँ पे मैं एक्सरे डालूंगा। अब डिस्प्ले इजीली फ्रेम से बाहर आ गया। ये इसका न्यू डिस्प्ले मैंने ऑर्डर करके मंगवा लिया हुआ था। X7 Honor Live. Display replace. ये दोस्तों इसका डिस्प्ले मैंने फ्रेम वाला ओरिजिनल मंगवाया हुआ था। वो डिस्प्ले मैंने इसलिए फ्रेम से बाहर निकाला ताकि उसका पता चले कि उसका टच क्यों नहीं जा रहा, कहीं वाटर डैमेज है या कोई आईसी का इशू है। ये इसका न्यू डिस्प्ले मैंने फ्रेम वाला मंगवाया हुआ था। ये आप ईयरपीस, वाइब्रेटर, ये सारी चीज़ें बटन स्ट्रिप निकाल के हम न्यू फ्रेम में लगाते हैं। Subscribe, work out for more. बटन स्ट्रिप मैंने लगा दी है, ईयरपीस भी लगा दिया है। अब मेन बोर्ड को इसके अंदर फिट करते हैं। ये मदरबोर्ड मैंने फिट कर दिया है।
यहाँ पे इसका एक स्क्रू लगाते हैं। You are watching Display Change Live, live work, Rajput Repairing. If you like my video, please like and share it. ये देखें जी, अब इसकी डिस्प्ले की स्ट्रिप लगा के इसे एक बार ऑन करके चेक करते हैं। Display replace. बैटरी प्लग की मैंने। Rajput Repairing. ये देखें डिस्प्ले आ गया। एक बार इसका टच भी चला के चेक कर लेते हैं। टच इसका प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अब इसकी मुकम्मल फिटिंग करते हैं। X7 Honor Live. चार्जिंग बेस वाली स्ट्रिप और पूरा सर्किट, रिंगर, सब चीज़ें निकाल के इधर फिट करते हैं। एंटीना वायर भी और वाइब्रेटर भी। ये देखें वाइब्रेटर मैंने निकाल लिया। रिंगर को थोड़ा सा साफ करते हैं। एंटीना वायर को अच्छे से ट्यूज़र की मदद से फिट करते हैं। Rajput Repairing. ये देखिए मैंने इसकी चार्जिंग बेस वाली स्ट्रिप भी फिक्स कर दी है। बैटरी लगाते हैं और इस मोबाइल को मुकम्मल पैक करते हैं। काफ़ी रफ यूज़ किया हुआ है, बहुत ज़्यादा डस्ट थी इस मोबाइल के अंदर। फिंगरप्रिंट की स्ट्रिप लगाते हैं। Like and follow. बेस को अच्छे से फिट करते हैं। पावर बटन के पास से थोड़ा सा तंग आ रही थी बेस, इसलिए मैंने उसे अच्छे से सेटिंग करके फिट किया। अब सारे स्क्रू लगाते हैं दोस्तों। You are watching Display Change Live, live work, Rajput Repairing. If you like my video, please like and share it. दोस्तों मैं वीडियो कहीं भी मिस नहीं करता, जो भी काम करता हूँ आपके सामने करता हूँ, इसलिए मेरी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, ताकि जो दोस्त काम सीखना चाहते हैं उन तक मेरी वीडियो पहुँच जाए और मेरी वीडियो देख के वो इन मोबाइल को खोल के आसानी से काम कर सकें। X7 Honor Live. Huawei Honor X7। ये आप देख सकते हैं मैंने सारे स्क्रू लगा दिए। बैक कवर को थोड़ा सा साफ करके इसके ऊपर सारी ग्लू लगाते हैं। You are watching Display Change Live, live work, Rajput Repairing. If you like my video, please like and share it.
रबर बैंड लगाते हैं और एक बार ऑन करके डिस्प्ले को चेक कर लेते हैं। ये देखें जी, डिस्प्ले ओके है। ये इसका पुराना डिस्प्ले। आपको टच भी चेक करवाते हैं, टच ओके है। X7 Honor Live. इमरजेंसी मोड में टच ओके है। दुआओं में याद रखा Thanks करें। for अल्लाह हाफिज़। watching.